हेलो फ्रेंड्स से मत किए कॉल करती गीत शुणा को मिली थाए जो गीत मो निज फोन रे सेट कर। हाँ फ्रेंड आप ठीक शुणी जदि आप मत कॉल करेंगे तो गीत शुणी पारि फ्री रे निज मोबाइल निज को भल लगुवा निजर फेवरेट गीत को आप निज फोन रे सेट करें। जदि आप फोन को किए भी कॉल करी आप जो गीत निज फोन रे सेट करें से गीत शुणा को मिले जहाँ को आप कलर ट्यून हेलो ट्यून कहींपारि। जदि आप शुणापी चाहते केमी आप फ्री रे निज फोन रे गीत लगे पारि तो निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखूँ। हेलो फ्रेंड मो ना शशि आप समस्त को स्वागत करुँच मोर यूट्यूब चैनल TF ओडियारी वीडियो स्टार्ट करवा आगु गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय प्रियरी लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टिपी ऑल सिलेक्ट करने को समय भूलिबी नहीं। निज को भल लगुवा गीत को आप निज फोन में केमी सेट करी चलतु मुझे जन दूसरी एसीपाई फोन रे प्ले स्टोर ओपन करी सापर सर्च रे क्लिक करी ये सर्च करने भी माय जियो लिखिकी सर्च करी यही ऐप इंस्टॉल करी। जदि आप एयरटेल वोडाफोन BSNL सिम यूज करुँच तो मो वीडियो लास्ट रे आपको जनईदेवी कारण एवं मो फोन रे जियो सिम लगी जियो सिम यूज करुँची तो प्रथम जियो सिम रे आपको बतई दूसरी केमी आप गीत लगे पारि। यही ऐप इंस्टॉल करने भी ओपन करी निज जियो नंबर ये लॉगिन करी लॉगिन कलापर आपन को ये सामान इंटरफेस ये देखा मिल तो तले देखिए ऑप्शन अच्छी जियो ट्यून्स ये ऑप्शन क्लिक करी ये क्लिक कलापर आपन को बहुत सारा ये गीत देखा मिल ये कौन गीत लगे पारे निज फोन रे। जदि आप चाहिए सर्च करें जमी कि मुझे गीत सिलेक्ट कर नौची ठीक अच्छे से गीतर डिफरेंट लाइन आपको देखा मिले प्ले बटन क्लिक करके गीत शुणी पारे कि मुझे प्ले करके गीत शुणी पारे चैनल रे कॉपीराइट इश्यू हो पारे। तो जो गीत आपको भल लगे से गीत को निज फोन सेट करने ये सेट ऑप्शन रे क्लिक करेंगे ये क्लिक कलापर गीत आप फोन रे जियो सिम रे सेट होपर डन क्लिक करेंगे जमी ये आप लिखिपार सेट हो सारी। जदि ये आप देखिए देखो मेसेज आसी सारी तो थोड़े ये बेक करेंगे जियो ट्यून सेट सक्सेसफुल ये आप लिखिपार से आप निज जियो सिम निजर पसंद लगुवा गीत को सेट करेंगे। जदि आप जियो ट्यून सेट सिलेक्ट करेंगे ये मुझे देखी दूसरी जमी कि गीत ये सेट सारी आप लिखिपार गीत सेट सारी गोटे मास रे आप गोटे गीत को फ्री रे आप सेट करेंगे। जैसे आप पुणी चेंज करने चाहिए गोटे मास पर 30 दिन पर पुणी गीत चेंज कर नहीं पारे ये आप गीत सेट करेंगे जमी गीत मुझे सेट करी जदि किए कॉल करेंगे ये गीत शुणा को मिले ठीक अच्छे। जदि आप एयरटेल सिम यूज करुँच कौन करेंगे प्ले स्टोर को आसवे सर्च रे क्लिक करेंगे ये सर्च करने भी एयरटेल लिखिए सर्च करेंगे एयरटेल थैंक्स रिचार्ज एंड बैंक यही ऐप इंस्टॉल करके इसरो आप गीत सेट करेंगे। जदि आप वोडाफोन सिम यूज करुँच VI लिखिकी सर्च करेंगे यही ऐप इंस्टॉल करने भी। जदि आप BSNL सिम यूज करुँचे ये सर्च करने भी BSNL यही ऐप इंस्टॉल करके आप गीत सेट करेंगे निज BSNL सिम रे। तो मुझे आपको जनईदेली केमी आप निज फोन रे निज को भल लगुवा निजर फेवरेट गीत को केमी लगे पारि जो गीत आप सेट करेंगे निज फोन रे कॉल जदि किए करेंगे आप फोन को सही गीत शुणा को मिले। जदि आपको फ्री भल है फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे। जय जगन्नाथ।